بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال المصنف رحمه الله المرفوعات هو ما اشتمل على علم الفاعلية فمنه الفاعل وهو ما اسند اليه الفعل او شبهه وقدم عليه على جهة قيامه به مثل قام زيد وزيد قائم ابوه والاصل أن يلي الفعل فلذلك جاز ضرب غلامه زيد وامتنع ضرب غلامه زيدا طلباء عزیز سب سے پہلے آپ حضرات عبارت مقروعہ کا ترجمہ سماعت فرما لیں اس کے بعد ہم عبارت میں ذکر کردہ باحث کو ذکر کریں گے مرفوعات مرفوعات کا بیان مرفوع وہ اسم ہیں جو فاعل ہونے کی علامت یعنی رفع پر مشتمل ہو پس مرفوعات میں سے ایک فاعل ہے اور فاعل وہ اسم ہیں جس کی طرف فعل یا اس کے مشابہ یعنی شبہ فعل کی نسبت کی گئی ہو اور اس فعل یا شبہ فعل کو اس اسم پر مقدم کیا گیا ہو اس فعل یا شبہ فعل کے اسم کے ساتھ قائم ہونے کے طریقے پر علی جہت قیامہ بھی اس فعل یا شبہ فعل کے اس اسم کے ساتھ قائم ہونے کے طریقے پر جیسے آپ عبارت کے درمیان بین السطور میں آپ دیکھ رہے ہیں قیام ہی میں ہی ضمیر کا مرجع فعل یا شبہ فعل اور بھی میں ہی ضمیر کا مرجع اسم ہے تو اس فعل یا شبہ فعل کے اس اسم کے ساتھ قائم ہونے کے طریقے پر جیسے زید کھڑا ہوا اور زید کا باپ کھڑا ہونے والا ہے والاصل یہاں سے قاعدہ بیان کریں اصل یہ ہے قاعدہ یہ ہے کہ فاعل فعل کے ساتھ ملا ہو فاعل فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو اسی ضابطے سے ضرب غلامہ زیدن زید نے اپنے غلام کو مارا یہ والی مثال صحیح ہے درست ہے جاز درست ہے اور ضرب غلامہ زیدن زید کے غلام نے زید کو مارا یہ والی مثال درست نہیں ہے طلبہ عزیز یہاں سے مصنف علیہ الرحمہ مرفوعات کو بیان کرنے جا رہے ہیں صاحب کتاب علامہ ابن حاجب جب مقدمے کو تفصیل کے ساتھ بیان فرما چکے ہیں تو اب نحو کے مقاصد ثلاثہ میں سے مقصد اول جو مرفوعات کے بیان میں ہیں اس کو بیان فرما رہے ہیں اس لیے کہ مقاصد ثلاثہ مرفوعات منصوبات اور مجرورات ہیں اب ان میں سے مصنف علیہ الرحمہ نے مرفوعات کو مقدم کیا منصوبات اور مجرورات پر مرفوعات کو مقدم کیا اس لیے مقدم فرمایا کہ ان میں سے اکثر مرفوعات میں سے اکثر نائب فاعل فاعل مبتدا کانا کا اسم وغیرہ یہ مسند الیہ واقع ہوتے ہیں اور مسند الیہ کلام میں عمدہ ہوتا ہے اس کے بالمقابل منصوبات اور مجرورات یہ فضلہ اور زائد ہوتے ہیں اور عمدہ چیز چونکہ زائد چیز پر مقدم ہوا کرتی ہے اس لیے یہاں پر مصنف نے مرفوعات کو منصوبات اور مجرورات پر مقدم فرمایا مرفوعات جو مصنف نے کہا ہے المرفوعات تو مرفوعات کو منصوب مجرور
और मरफू, तीनों तरीके से पढ़ते हैं। मरफू भी पढ़ सकते हैं, मंसूब भी पढ़ सकते हैं और मजरूर भी पढ़ सकते हैं, तीनों तरीके से पढ़ना जायज़ है। मरफू पढ़ने की सूरत में या तो ये खबर होगी मुब्तदा महजूर की और इबारत ये होगी हाज़ी अल मरफूआतु, या फिर ये ख़ुद मुब्तदा होगा और ख़बर महजूब होगी, इसका उल्टा कर दीजिए अल मरफूआतु हाज़ी, या ख़बर मज़कूर के लिए मुब्तदा बनेगा, यानी अल मरफूआत ये मुब्तदा है और आने वाली पूरी इबारत आगे ये जुमला इस्मिया बनकर उसके लिए ख़बर बन जाए। तो मरफू पढ़ने की सूरत में भी तीन तरह की तरकीब हो सकती है, या तो मुब्तदा महजूब की खबर, या ये मुब्तदा है और उसकी खबर महजूब हो, या फिर ये कि ये मुब्तदा हो और ख़बर मज़कूर की मुब्तदा हो, आने वाली इबारत उसकी खबर है। और मंसूब पढ़ने की सूरत में ये मफ़ूल भी बनेगा फ़ैले महजूब के लिए और इबारत इस तरह होगी इक़राउल मरफूआती, और मजरूर पढ़ने की सूरत में या तो मजरूर बहरफ़ जर होगा, मसलन इस तरह कहा जाए हादल बाबू फिल मरफूआती, या मजरूर बइजाफ़त होगा जैसे हादा बयानुल मरफूआती या हादा बहसुल मरफूआती। आगे चलते हैं कि मुसन्निफ़ ने मरफूआत जमा ज़िक्र किया, जमा का सेगा। अब मरफूआत इसकी जमा है तो इसका मुफरद क्या है? तो इसका मुफरद मरफूउन है, मरफूआतुन नहीं है। अब आप कहेंगे कि हज़रत अगर इसका मरफू इसकी का मुफरद इसका वाहिद अगर मरफू है तो जमा सालिम मुज़क्कर सालिम के तौर पर मरफूउन कहना चाहिए, मरफूआत जमा मुअन्नस सालिम क्यों ज़िक्र किया? जब इसका मुफरद मुज़क्कर ज़िक्र कर रहे हैं तो जमा भी मुज़क्कर ज़िक्र की जाए। तो उसका जवाब यह है कि मरफूउन की जमा बजाय जमा मुज़क्कर सालिम के जमा मुअन्नस सालिम की शक्ल में इसलिए लाए कि उलमा नुहात के कायदा है कि ला याक़िल गैर ज़वील उक़ूल की जमा अलिफ़ और ता के साथ आ जाती है और बनाई जाती है, लिहाजा ये भी अलिफ़ और ता के साथ बनाई गई है। अब रहा इसको मरफूअतुन की जमा कहना, यानी ये कह सकते हैं नहीं कि ये मरफूअतुन की जमा है, तो हम कहते हैं कि इसको मरफूअतुन की जमा ये कहना सही नहीं है, इसलिए कि मरफूआत ये इस्म की सिफत है, अल अस्माउल मरफूआत, और इस्म मुफरद में मुज़क्कर है इस सूरत में उसका मुफरद अगर मरफूआतुन मान लिया जाए तो मौसूफ और सिफत में मुताबकत नहीं रही, यानी अल मरफूआत ये अल अस्मा की सिफत है, ठीक है, और अस्मा का मुफरद इस्म मुज़क्कर है, लिहाजा इस सूरत में अगर मुफरद मरफूआत का मुफरद मरफूआतुन मान लिया जाए तो मौसूफ़ और सिफत में मुताबकत नहीं रहेगी। तो मालूम ये हुआ कि मरफूआतुन की जमा नहीं है बल्कि मरफूउन की जमा है। मुसन्निफ़ ने मरफू की तारीफ फरमाई है वह मश्तमल अला अलमिल फ़ाइलियत में जो हुआ है उसका मर्जा मरफू है। अब आप कहेंगे पीछे तो मरफूआत ज़िक्र है, मरफू तो नहीं है, तो मरफूआत के ज़िम्न में मरफू भी है। मुसन्निफ़ ने इसके बाद मरफू की तारीफ़ की है, चुनांचे फरमाते हैं वह मश्तमल अला अलमिल फ़ाइलियती, मरफू वह इसमें है जो फ़ाइल होने की अलामत पर मुश्तमिल हो, और फ़ाइल होने की अलामत रफ़ा है, और फ़ाइल होने की अलामत क्या है? रफ़ा है। क्योंकि शुरू किताब में मुसन्निफ़ बता चुके हैं अर्रफ़ अलमुल फ़ाइलियती, अर्रफ़ अलमुल फ़ाइलियती रफ़ा फ़ाइल होने की अलामत है, तो यहाँ पर जो कहा है कि मरफू व इसमें जो फ़ाइल होने की अलामत पर मुश्तमिल हो,
तो फाइल होने की अलामत ये रफ़ा है। और रफ़ा कभी जम्मा के साथ होता है, जैसे मुफरद मुनसरिफ सही, जारी मजरा सही, हालत रफ़ा में जम्मा के साथ होता है। जैसे जानी ज़ैदुन, हमें एक ही मिसाल देते हैं इख्तिसार के तौर पर। और कभी रफ़ा जो है वाव के साथ होता है, जैसे हमने वहाँ पर भी इस चीज़ को ज़िक्र किया था। कभी वाव के साथ होता है, जैसे अस्मा सिता मुकब्बरा के अंदर हालत रफ़ी में वाव के साथ होता है, जानी अबू अबू का, जानी अबू का। इस तरीके जमा मुज़क्कर सालिम में भी रफ़ा वाव के साथ होता है, जानी मुस्लिमून। और कभी रफ़ा अलिफ के साथ होता है, जैसे तस्निया का इराब हालत रफ़ी में अलिफ के साथ होता है, जानी रजुलानी। तो खुलासा ये हुआ कि मरफू वो इसमें है जो फाइल होने की अलामत यानी रफ़ा पर मुश्तमिल हो, खा रफ़ा जम्मा की सूरत में हो या वाव की सूरत में हो या अलिफ की सूरत में हो। मरफूआत आठ हैं, फाइल, नाइब फाइल, मुब्तदा, खबर, हरूफ मुशब्बा बिल फ़ैल की खबर, अफ़ाल नाक़िसा का इस्म, मा वला मुशाबे बिलैसा का इस्म और लाए नफी जिनसे की खबर। ये मरफूआत आठ हैं, मुसन्निफ़ ने साथ ही ज़िक्र किए हैं, मुसन्निफ़ अली रहमान ने साथ ही ज़िक्र किए हैं। अफ़ाल नाक़िसा का इस्म मुसन्निफ़ ने इसको बयान नहीं किया, क्यों बयान नहीं किया इसके मकाम पर इंशाल्लाह हम उसको ज़िक्र करेंगे। अब मुसन्निफ़ अली रहमान मरफूआत की आठ किस्में हैं, उनमें से सबसे पहले फ़ाइल को ज़िक्र करें। अब सवाल ये होता है कि तमाम मरफूआत में से फ़ाइल को मुकदम करने की वजह क्या है? तो उसका जवाब यह है कि फ़ाइल को दीगर मरफूआत के मुकाबले में इसलिए मुकदम फरमाया कि जमहूर उलमाए नहव के यहाँ ये उम्दा होता है, इसलिए कि जुमला फ़ैलिया का जुज़ होता है और जुमले का मकसद चूँकि मुखातब को फ़ायदा पहुँचाना होता है, और ये ख़ासियत जुमला फ़ैलिया में बदर्ज अतम पाई जाती, इसलिए कि इसमें यानि जुमला फ़ैलिया में जुमला इस्मिया की बनिस्बत कुछ ज़्यादती होती, यानि निस्बत इला ज़मान की ज़्यादती होती। इसलिए मुसन्निफ़ अलैहि रहमान ने फ़ाइल को मुकदम फरमाया। अब फ़ाइल की मुसन्निफ़ ने तारीफ़ बयान करें कि फ़ाइल किसको कहते हैं। तो फ़ाइल की तारीफ़ हम आसान अल्फाज में फरमाते हैं, करते हैं। फ़ाइल वो इसमें है जिसकी तरफ किसी फ़ेल या शिबे फ़ेल की निस्बत की गई हो और उस फ़ेल या शिबे फ़ेल को उस इस्म से पहले लाया गया हो, दरा हालांकि वो फ़ेल या शिबे फ़ेल का उस इस्म के साथ क़याम हो, यानि वो फ़ेल या शिबे फ़ेल उस इस्म के साथ क़ायम हो। मतलब फ़ेल और शिबे फ़ेल उसमें साथ क़ायम होने का मतलब यह है कि सेगा फ़ेल मारूफ का हो और शिबे फ़ेल भी वो हो जो सेगे मारूफ के हुक्म में हो, जैसे इसमें फ़ाइल सिफत मुशब्बा ये सेगे मारूफ के हुक्म में होता, सेगे मजहूल के हुक्म में ना हो जैसे कि इसमें मफ़ूल। तो वो फ़ेल या शिबे फ़ेल उस इस्म के साथ क़ायम हो, मतलब है कि फ़ेल मारूफ हो, और अगर शिबे फ़ेल हो तो जाहिर सी बात है कि वो सेगे मारूफ के हुक्म में हो। अगर इस तारीफ़ पर गौर किया जाए तो हमें पता चलता है कि फ़ाइल की तारीफ़ में चार बातें हैं और वो चार बातें ज़रूरी हैं तब जाकर वो फ़ाइल होगा। नंबर एक, वो इस्म हो। दूसरी चीज़, उसकी तरफ फ़ेल या शिबे फ़ेल की निस्बत भी की गई हो। तीसरी चीज़, वो फ़ेल या शिबे फ़ेल उस इस्म पर मुकद्दम भी हो। और नंबर चार, वो फ़ेल मारूफ हो या फ़ेल मारूफ के हुक्म में हो। लिहाजा ये चार बातें फ़ाइल के अंदर ज़रूरी है। अब फ़वाइद क़ुयूद के तौर पर इसको समझ लीजिए कि अगर इस्म ना होगा, अगर फ़ाइल इस्म ना होगा
तो वो फाइल बन ही नहीं सकता। तो फाइल होना यानी इस्म, फाइल के लिए इस्म होना ज़रूरी है, लिहाजा अगर इस्म ना होगा तो वो फाइल ही ना होगा, क्योंकि फाइल मुस्नद इलही होता है और मुस्नद इलही इस्म ही होता है, फ़ैल नहीं होता। और अगर फ़ैल या शिबे फ़ैल की उसकी तरफ निस्बत ना की गई हो तब भी वो फाइल ना होगा, यानी अगर किसी इस्म की निस्बत की गई हो, जैसे ज़ैदुन अबू का, यहाँ पर निस्बत तो है लेकिन फ़ैल और शिबे फ़ैल की निस्बत नहीं है बल्कि इस्म की निस्बत है, लिहाजा यहाँ पर भी ज़ैदुन अबू का में अबू का ये फ़ाइल नहीं होगा, क्योंकि फ़ाइल हमेशा फ़ैल या शिबे फ़ैल का होता है। जो कहा गया है कि अगर फ़ैल या शिबे फ़ैल की उसकी तरफ निस्बत ना की गई हो तो भी फ़ाइल नहीं होगा, क्यों? इसलिए कि फ़ाइल हमेशा फ़ैल या शिबे फ़ैल का होता है, इस्म का नहीं होता है। इसी तरह अगर फ़ैल या शिबे फ़ैल को उस इस्म पर मुकद्दम ना किया गया तो भी वो इस्म फ़ाइल ना बनेगा बल्कि मुब्तदा कहलाएगा। जैसे ज़ैदुन क़ामा, यहाँ पर निस्बत तो हो रही है, ज़ैद की तरफ क़ामा की निस्बत हो रही है, लेकिन उसके बावजूद ज़ैद ये मुब्तदा कहलाएगा, फ़ाइल नहीं कहलाएगा। इसको अच्छी तरह समझ लेना, आमतौर पर तलबा इसमें कोताही करते हैं गफलत की वजह से। ज़ैदुन क़ामा अगर पूछा जाए फ़ाइल कौन है तो कह देते ज़ैद है, हालांकि ज़ैद फ़ाइल नहीं है, ज़ैद मुब्तदा है, क़ामा फ़ैल और हुआ ज़मीर उसका फ़ाइल है। तो यहाँ पर भी देखिए, अगर फ़ैल इस्म पर मुकद्दम ना हो, इस्म अगर मुकद्दम होगा तो फिर उस सूरत में ये फ़ाइल नहीं बनेगा बल्कि मुब्तदा बन जाएगा। तो ज़ैदुन ये मुब्तदा और काम फ़ैल फ़ाइल मिलकर उसकी खबर। इसी तरह अगर वो फ़ैल मारूफ का सेगा ना हो बल्कि मजहूल का सेगा हो तो वो इस्म फ़ाइल नहीं बनेगा बल्कि मफ़ऊल मालम युसम फ़ाइलुहु कहलाएगा। ज़ुरिबा ज़ैदुन, ज़ैद फ़ाइल नहीं है, ज़ुरिबा ज़ैदुन बल्कि नायब फ़ाइल है, इसलिए कि फ़ैल उसके साथ कायम नहीं है बल्कि उसके ऊपर वाक़े हो रहा है। इसी तरह वो शिबे फ़ैल फ़ैल मारूफ के हुक्म में हो, यानी इसमें फ़ाइल या सिफत मुशब्बा का सेगा हो, क्योंकि ये मारूफ के हुक्म में होता है। ज़ैदुन क़ाइमुन अबू, मुसन्निफ़ ने ये दो मिसालें दी, एक ज़ैदुन क़ामा ज़ैदुन ये फ़ैल की मिसाल दी और ज़ैदुन क़ाइमुन अबू ये शिबे फ़ैल की मिसाल दी। यहाँ पर शिबे फ़ैल क़ाइमुन है और उसका फ़ाइल अबू हुए, कि ज़ैदुन क़ाइमुन अबू, ज़ैद का बाप खड़ा होने वाला है, लिहाजा वो शिबे फ़ैल फ़ैल मजहूल के हुक्म में ना हो। जैसे ज़ैदुन मज़रूबुन अबू, ज़ैद के बाप को मारा गया, तो यहाँ पर मज़रूबुन ये फ़ैल मजहूल के हुक्म में, इस्म मफ़ऊल है और ये फ़ैल मजहूल के हुक्म में होता है, तो यहाँ ज़ैदुन मज़रूबुन अबू, यहाँ पर जो अबू ये फ़ाइल नहीं बल्कि नायब फ़ाइल बनेगा। अभी आप सोच रहे होंगे कि हजरत आप बार बार कह रहे हैं फ़ैल तो हमें समझ में आ जाए, जैसे कि क़ामा, ज़रबा, नसरा, फ़तहा, ये सब फ़ैल है, ये शिबे फ़ैल क्या है? तो शिबे फ़ैल हर ऐसा इसमें है जो माना मजदरी और अमल में फ़ैल की तरह। शिबे फ़ैल किसको कहते हैं? हर ऐसा इसमें है जो माना मजदरी और अमल में फ़ैल की तरह हो। शिबे फ़ैल पाँच हैं, इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, सिफत मुशब्बा, इसमें तफजील और मजदर। ये तो फ़ाइल की मुसन्निफ़ ने तारीफ़ बयान की। ख़ुलासा यह हुआ कि फ़ाइल वो इस्म मरफू है जिसकी तरफ उससे पहले आए हुए फ़ैल मारूफ़ या शिबे फ़ैल जो फ़ैल मारूफ़ के हुक्म में हो उसकी निस्बत हो रही हो। आगे मुसन्निफ़ ने फ़ाइल के कुछ कवायद ज़िक्र फरमा रहे हैं कि फ़ाइल के चंद कायदे हैं, चुनांचे अल असल कहकर पहला कायदा बयान किया और उसके बाद अगली इबारतों में यह फ़ाइल के कवायद को ज़िक्र करेंगे, लेकिन आज हम अपने इस सबक को इसी पर ख़त्म करते हैं। और फ़ाइल की जो कायदे अल असल से मुसन्निफ़ बयान करने जा रहे हैं
انشاءاللہ اس کو آئندہ سبق میں ذکر کریں گے۔ امید ہے کہ آج کا آپ یہ درس بخوبی سمجھ چکے ہوں گے۔ ایک مرتبہ پھر ہم عبارت کا ترجمہ کرتے ہیں۔ المرفوعات مرفوع، مرفوع وہ اسم ہیں جو فاعل ہونے کی علامت یعنی رفع پر مشتمل ہو۔ فمنہ، بس مرفوعات میں سے ایک فاعل ہے۔ فمنہ الفاعل، اور فاعل وہ اسم ہے جس کی طرف فعل یا شبہ فعل کی نسبت کی گئی ہو اور اس فعل یا شبہ فعل کو اس اسم پر مقدم کیا گیا ہو۔ وقدم علیہ، اس فعل یا شبہ فعل کو اس اسم پر مقدم کیا گیا ہو، اس فعل یا شبہ فعل کے اس اسم کے ساتھ قائم ہونے کے طریقے پر، جیسے زید کھڑا ہوا اور زید کا باپ کھڑا ہونے والا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔